होंगी, ये फूलों से रस निकालकर अपना भोजन बनाती है। लेकिन क्या आपको पता है ये अपना भोजन बनाने के साथ साथ हमारा भी भोजन बनाती है? कैसे? कमाल की जानकारी देंगे आपको इस वीडियो में, अंत तक बने रहिए। और हाँ, खेती बाड़ी से जुड़ी नई नई जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। देखिए, जब मधुमक्खी फूलों से रस निकाल रही होती है तो उसी समय उसके पैरों में फूलों के परागकण लिपट जाते हैं और एक फूल से दूसरे फूल में ट्रांसफर होते हैं और इसके बाद में होती है परागीकरण की प्रक्रिया और फूलों से फल की निर्मित होती है और ऐसे ही लजीज फल हमें खाने को मिलते हैं।